अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो यार आज के ब्लॉग में हम लेके जा रहे हैं अपनी इस वाली गाड़ी को मोबाइल फ़िल्टर, एयर फ़िल्टर वगैरह मतलब चेंज कराने। इसकी माइलेज क्योंकि पूरी हो चुकी है। अब मैंने वहाँ से गाड़ी निकाल ली है, अब मैं घर से निकाल लेता हूँ गाड़ी। अब देखो अभी फ़िलहाल एक और चीज़ डिग्गी में रखनी है, वो लेने का है। मसला है यार, टायर में हवा कम हो रही है, शायद निकल रही है। ये पता नहीं, अब दिखवाना है ये भी जाके, कम हो रही है हवा इसमें से। भाई इस वक्त ना हम लोग आए हुए हैं रंगिया की मेन शाही रोड पे, यहाँ पर है मदीना ऑयल चेंज। तो यहाँ से अब अपना ऑयल फिल्टर वगैरह चेंज कराते हैं। मेरे को आपको आगे का भी दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, इंजन खुला हुआ है और इसके नीचे वो एक आदमी गया हुआ है, वो कर रहा है। तो फिर उसके बाद देखते हैं, जब हो जाएगा तो मैं आपको कहूँगा। भी आगे के टायर का भी एक मसला है, लोग देख सकते हो यहाँ पर टायर भी रखे हुए हैं। दो गीती कोई कंपनी है उनके रखे हुए हैं, और एक योकोहामा के रखे हुए हैं। और ऊपर गुडियर के भी पड़े हुए हैं, ब्रिजस्टोन के भी पड़े हुए हैं। तो हर तरह का टायर पड़ा। देखो इस तरह में भी सारे टायर पड़े हैं, लेकिन ये सारे खुले हुए पड़े हुए हैं। लोग देख सको बाहर एक पराडो भी खड़ी हुई है, हमें डनलॉप का टायर डला हुआ है। भाई तुम लोग देख सकते हो यार, भाई एयर फिल्टर तो इसमें से निकाल लिया यार। तो वो ज़रा हवा शवा मार रहे हैं। तो भाई यार इस वक्त मैं गाड़ी में आके रिकॉर्ड कर रहा हूँ। उसकी वजह ये कि भाई इन्होंने बाहर कोई मशीन चलाई है जिसका शोर ही इतना है, तो रिकॉर्डिंग नहीं हो सकती थी। तो भाई एयर फिल्टर भी लग गया है दोबारा, और इंजन ऑयल भी हमने डलवा लिया है। कौन सा डलवाया उसकी मैं तस्वीर लगा दूंगा इधर, तो फिर वहाँ से देख सकते हैं। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own. इस बार हमने दोनों टायरों में हवा भरवा ली है। सही है, हवा भर गई है। मेरे को पता नहीं क्यों हवा बार बार निकाल रहा है। शायद वॉल वगैरह दिखवाते हैं, कोई वॉल लीक ना हो, वहाँ से ना निकलता हो। बस अभी पहले वो चेक कराते हैं। और भाई जिसने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो। हम लोग दूसरी जगह पे आ गए हैं, रेडिएटर कूलेंट डलवाने हैं यार। तो अभी यहाँ से फारिग होकर फिर घर चलेंगे, फिर बस हमारा काम ख़त्म हो जाएगा। भाई यही था आज का, हुआ है काफ़ी ज़्यादा काम मैंने, लेकिन रिकॉर्ड थोड़ा सा किया है। तो अभी फ़िलहाल रेडिएटर का कूलेंट ही डलवा लेते हैं, ठीक है। It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside. तो भाई यार ये हॉर्न की तारों पे का मसला था, वो करा रहे हैं अभी। कूलेंट वगैरह तो डल गया है अब इसमें। तो यार भाई जो सारा काम था वो तो हम लोगों ने करा लिया है, अब बस घर जा रहे हैं। तो भाई अगर ब्लॉग पसंद आए ब्लॉग को लाइक कर देना, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और ज़्यादा शेयर करो यार, ताकि 100 सब्सक्राइबर्स हों हमारे, ठीक है। तो आज के ब्लॉग को हम यही एंड करते हैं। मिलते हैं किसी और नए कंटेंट में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।